آداب ناظرین، قومی و بین الاقوامی خبروں میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ خبرنامے کے ساتھ میں عامر اقبال۔ سب سے پہلے پیش سرخیاں۔ ناظرین، آخر میں ایک مسرت آمیز پیغام آپ کو دینا چاہتا ہوں۔ آپ کا اپنا چینل یعنی ہائی ٹیک ٹی وی نیوز چینل، جو تقریباً پچھلے 2 سالوں سے خبریں، مذہبی تقریبات، کلچرل پروگرام سمیت کئی نشریات آپ کو دکھاتا آ رہا ہے۔ آپ کے اپنے چینل کی پیش رفت ہو رہی ہے۔ اب آپ اپنے چینل کو ایچ ڈی ایس، آر وی آر اور چوائس نیٹ ورک پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ وزیراعظم نریندر مودی منی پور پہنچے، مختلف ترقیاتی منصوبوں کا کیا افتتاح۔ ڈسلٹ کمپنی کے انٹرنل ای میل پر لکھا ہے کہ انیل امبانی کو کانٹریکٹ دینے کا حکم ہندوستانی سرکار نے دیا تھا، راہل گاندھی کا الزام۔ سبرمالا مندر میں 2 خواتین کے داخلے سے جڑے معاملے پر آج بھی احتجاجی مظاہرہ جاری۔ اور ذاتی پسند یا ناپسند کے بجائے قوم و ملت پر سوال پوچھے گئے تھے۔ وزیراعظم نریندر مودی کے حالیہ انٹرویو پر راہل گاندھی کے سوال کے جواب میں بی جے پی کا کانگریس پر نشانہ۔ اب خبریں تفصیل سے۔ وزیراعظم نریندر مودی آج منی پور کے شہر امپال پہنچے اور امپال میں مختلف ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح کیا۔ ترقیاتی منصوبے کے افتتاح کے موقع پر ریاست کے وزیر اعلیٰ این بیرن بھی وزیراعظم کے ہمراہ تھے۔ پروجیکٹ کے افتتاح کے بعد وزیراعظم نریندر مودی نے ریلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ 4.5 سالوں میں تقریباً 30 دفعہ وہ نارتھ ایسٹ آ چکے ہیں، اور جب یہاں آ کر وہ لوگوں سے ملتے ہیں تو انہیں مسرت حاصل ہوتی ہے، نئے تجربے حاصل ہوتے ہیں، افسران سے انہیں رپورٹ طلب نہیں کرنی پڑتی۔ یہ فرق ہے موجودہ سرکار اور گزشتہ سرکاروں میں۔ قریب 30 بار نارتھ ایسٹ آ چکا ہوں، آپ سے ملتا ہوں، باتیں کرتا ہوں تو ایک الگ ہی سکھ ملتا ہے، انوبھو ملتا ہے۔ مجھے سے افسر سے رپورٹ نہیں مانگنی پڑتی، سیدھے آپ لوگوں سے ملتی ہے۔ یہ فرق ہے پہلے کی سرکار میں اور آج بنی ہوئی سرکار۔ رافیل ڈیل پر حکومت اور کانگریس کے درمیان مچے گھمسان کی شدت فی الحال کم ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے۔ حکومت ایک طرف یہ کہہ کر پلڑا جھاڑ رہی ہے کہ سپریم کورٹ اس معاملے پر جواب دے چکا ہے، مگر کانگریس پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ سپریم کورٹ نے جواب دیا ہے، سرٹیفکیٹ نہیں۔ اور آج رافیل ڈیل پر کانگریس صدر راہل گاندھی نے اس معاملے سے جڑے مختلف سوالوں کے ذریعے وزیراعظم نریندر مودی کو گھیرنے کی کوشش کی۔ راہل گاندھی نے کہا کہ آخر کار انیل امبانی کو یہ کانٹریکٹ کس نے دیا۔ راہل گاندھی کے مطابق ڈسلٹ کمپنی کے انٹرنل ای میل پر یہ درج ہے کہ انیل امبانی کو کانٹریکٹ دینے کا حکم ہندوستانی سرکار نے دیا تھا۔ راہل گاندھی نے آگے کہا کہ اگر وزارت دفاع اس معاملے پر وزیراعظم کی جگہ لیں گے تو پھر رافیل سے جڑے تمام تر اعتراضات اور تمام تر مختلف پہلوؤں پر انہیں جواب بھی دینا چاہیے۔ انیل امبانی کو کانٹریکٹ کس نے دلوایا؟ ہولینڈ جی نے کہا ہے کہ انیل امبانی کو کانٹریکٹ نریندر مودی جی نے دلوایا ہے۔ ڈیسالٹ کمپنی کی انٹرنل ای میلز میں کہا گیا ہے کہ ان کو آرڈر ملا تھا کہ ہندوستان کی سرکار اور پردھان منتری نے کہا تھا کہ انیل امبانی کو کانٹریکٹ دیا جائے گا۔ یہ مین سوال ہے، اور ہم چاہیں گے، پورا وپکش چاہے گا
कि जब रक्षा मंत्री प्राइम मिनिस्टर के बिहाफ पे बोलेंगी तो इन सवालों का जवाब दिया जाए। आखिरी बात, और ये शायद मेन सवाल है, क्या ये जो नई डील बनाई गई 36 एयरक्राफ्ट वाली, इस डील पर हिंदुस्तान की एयरफोर्स के लोगों को, डिफेंस मिनिस्ट्री को के लोगों को क्या ऑब्जेक्शन था, हां या ना? मेरा मतलब, कहीं लिखा है, किसी फाइल में लिखा है कि डिफेंस मिनिस्ट्री इज ऑब्जेक्टिंग टू द न्यू डील? रक्षा मंत्री को हमें यह बताना है कि ऐसी कोई फाइल नहीं है रक्षा मंत्री के पास जिसमें साफ लिखा है कि द नेगोशिएटिंग टीम इज ऑब्जेक्टिंग टू द। सिन्फी इम्तियाज के फर्क को मिटाने का दम भरने वाली और यकसा हुकूक की वकालत करने वाली हुकूमत का दूसरा चेहरा अब खुलकर आवाम के सामने आ गया है। मुस्लिम खवातीन को इंसाफ दिलाने का दम भरने वाली हुकूमत सबरीमाला मंदिर पर पूरी तरह से अब बेनकाब हो चुकी है। दो दिन कबल सबरीमाला मंदिर में अलसुबह जब दो खवातीन सबरीमाला के अंदर दाखिल हुई तो उसके बाद गोया पूरे केरला में तशद्दुद की आग भड़क उठी। कई तंजीमों समेत बीजेपी और आरएसएस के कारकुनान भी इस एहतजाज में पेश पेश नजर आए। इस तशद्दुद के दौरान एक शख्स की मौत हुई और कई पुलिस गाड़ियों को नुकसान पहुंचाया गया। तशद्दुद में मारे गए शख्स की हिमायत में आज फिर से बीजेपी और आरएसएस के कारकुनान ने एहतजाजी मुजाहरा किया। यकम जनवरी 2019 को एएनआई न्यूज एजेंसी के एक सीनियर एडिटर समिता प्रकाश ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी से एक इंटरव्यू लिया था और इस इंटरव्यू के बाद से ही कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी इंटरव्यूअर समिता प्रकाश के सवालात की नौइयत पर कई सवाल उठाए। तो राहुल गांधी के इस सवाल पर आज लोकसभा में बीजेपी लीडर अनुराग ठाकुर ने कहा कि वो इस हद तक गिर चुके हैं कि जिसका खानदान और जिसकी पार्टी इमरजेंसी के वक्त इस मुल्क के सहाफियों पर लगाम लगाने का काम किया था। उन्होंने कहा कि पिछली हुकूमतों के लोगों से जब इंटरव्यू लिया जाता था तो उनसे ये पूछा जाता था कि आपके सास से आपके रिश्ते कैसे हैं, आपको कौन से रंग की साड़ी पसंद है, मगर हालिया इंटरव्यू में जाति पसंद और नापसंद के बजाय मुल्क और दुनिया से जुड़े हुए सवालात पूछे गए हैं। कंफ्यूजन इतनी है कि वो इस हद तक गिर गए कि जिनके परिवार कि जिनका परिवार और पार्टी इस देश के पत्रकारों को एमरजेंसी के समय लगाम लगा देते हैं कि वो स्वतंत्र लेख नहीं लिख सकते, पार्लियामेंट की फंक्शनिंग हो, लोकतंत्र को खत्म करने की बात करते हैं, वो रूप इनमें देखने को नजर आया। जब वो समिता प्रकाश जी अध्यक्ष जी, एएनआई की एक वरिष्ठ एडिटर समिता प्रकाश जी, एक महिला पत्रकार, उनके बारे में इस तरह की बात कही गई जिन्होंने 1.5 घंटे तक महाराज आपका दर्द मैं समझ सकता हूँ, आपका दर्द मैं समझ सकता हूँ, साथ में बैठकर भी आपको वो नहीं मिला जो मिलना चाहिए था। अध्यक्ष जी, वो एएनआई की एक सीनियर एडिटर है, महिला पत्रकार है, उन्होंने प्रधानमंत्री जी से 1.5 घंटे के भाषण में देश और दुनिया से जुड़े बहुत सारे सवाल पूछे, लेकिन उस कंफ्यूज्ड नेता को इतना दर्द हुआ कि उन्होंने शायद एक महिला का इंटरव्यू पहले नहीं देखा जिससे इंटरव्यू में पूछा गया
आपकी अपनी सास के साथ संबंध कैसे थे, खाने में क्या खाती थी, क्या वो चाहते थे कि स्मिता प्रकाश जी भी, वो महिला पत्रकार, उन बाकी पत्रकारों की तरह उनकी इच्छा होगी जो उन्होंने सवाल पूछे होंगे पहले के लोगों ने कि आपको कौन सी साड़ी पहननी पसंद है, या आपके अपनी सास के साथ क्या संबंध थे। लेकिन अध्यक्ष जी, क्या ये चाहते हैं कि वो मोदी जी से ये पूछते कि वो मोदी जी से पूछते कि मोदी जी आपके अपनी माता जी से संबंध कैसे हैं, आज सुबह नाश्ते में क्या खाया, क्या ऐसे सवाल। अयोध्या तनाजे पर अब सेमात सुप्रीम कोर्ट में 10 जनवरी को हो सकती है। तो इधर नेशनल कॉन्फ्रेंस के सरबरा फारूक अब्दुल्ला ने मीडिया से बात करते हुए आज कहा कि भगवान राम सिर्फ हिंदुओं के भगवान नहीं बल्कि पूरी दुनिया के भगवान है, और जब वो पूरी दुनिया के भगवान है तो भला किसको कोई इतराज कैसे हो सकता है। फारूक अब्दुल्ला ने आगे कहा कि ऐसे मसले को सुलझाया जाए, कोई ना कोई रास्ता निकाला जाए, अगर वो लोग इजाजत दें तो मैं भी एक पत्थर लगा सकता हूं। फारूक अब्दुल्ला ने आगे कहा कि हुकूमत सिर्फ अपनी सियासी मफाद के हुसूल के लिए भगवान और मंदिर का इस्तेमाल कर रही है। सबके भगवान है, विश्व के भगवान है, सिर्फ हिंदुओं के भगवान नहीं है। जो विश्व का भगवान है तो फिर उससे किसको बैर होना चाहिए। तो कोशिश करनी चाहिए सुलझाने की और सुलझाकर बनाने की। जिस दिन ये हो जाएगा मैं भी एक पत्थर लगाने जाऊंगा, अगर आप लोग इजाजत दें, अगर हिंदुओं को ये ना लगे कि भाई फिर हमने वहां धोना वोना होगा। जल्दी होना चाहिए, क्यों नहीं होना चाहिए, मैं समझता हूँ कई साल पहले होना चाहिए सर। लेकिन पौने पांच साल में सरकार पूरी मेजोरिटी में पौने पांच साल में कुछ नहीं किया। ये जनाब इस्तेमाल करते हैं भगवान राम को सिर्फ कुर्सी पे बैठने के लिए। सही बात तो ये है, इनको राम, भगवान राम के मंदिर से कोई। खबरें और भी हैं, फिलहाल लेते हैं मुख्तसर सा वक्फा। हाईटेक फर्निशिंग वर्ल्ड, वर्टिकल ब्लाइंड्स, वेनेशियन ब्लाइंड्स, रोलर ब्लाइंड्स, इंटीरियर ब्लाइंड्स, ऑफिस ब्लाइंड्स, ऑल काइंड्स ऑफ ब्लाइंड्स अवेलेबल हियर, सर्विस एट योर डोरस्टेप। और एड्रेस मेहदीपट्टनम रोड, तालागड्डा, हैदराबाद। प्लीज कॉन्टैक्ट ऑन दिस नंबर 9700214737। टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स, अगर आप टेक्नोलॉजी के दौर में रहते हुए टेक्नोलॉजी से दूर हैं तो सोचिए मत, आइए एक बार खिदमत का मौका दीजिए। हमारे यहाँ ब्रांडेड कंप्यूटर्स डेल, एचपी, लेनोवो, लैपटॉप एक्सेसरीज, उम्दा क्वालिटी, नहायत ही वाजबी दाम पर दस्तियाब है। स्कूल, कॉलेज, कॉर्पोरेट ऑफिस वगैरह में बल्क क्वांटिटी में सप्लाई की जाती है। इसके साथ साथ हमारे यहाँ माहिर टेक्नीशियंस की निगरानी में रिपेयर की सहूलत भी मौजूद है। अगर आप अपने घर, दुकान, सोसाइटी, स्कूल वगैरह को सेफ और क्राइम फ्री बनाना चाहते हो तो इंस्टॉल कीजिए सीसीटीवी कैमरा जो एचडी क्लियरिटी के साथ दस्तियाब है। गुज़िश्ता 10 साल से मुल्क भर में अपनी इन तमाम खिदमात को जारी रखते हुए आपके एतमाद को बरकरार रखने वाला नाम टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स, विजयनगर कॉलोनी बेसाइड रियान होटल हैदराबाद, डायरेक्टर सैयद राशिद अली, फोन 9849715954। वक्फे के बाद दोबारा आपका खैर मकदम है। राफेल डील पर आज कांग्रेस के कौमी तर्जुमान नंदीप सिंह सुरजेवाला ने कहा है कि वजारत दफा के फाइल में यह बात तहरीर है कि वजीर आजम ने राफेल डील पर खतीर रकम अदा की है। रणदीप सिंह सुरजेवाला ने राफेल तैयारों की कीमत समेत इस मामले से जुड़े मुख्तलिफ पहलुओं पर भी तफसीली रोशनी डाली। रक्षा मंत्रालय की फाइल में यह लिखा है दैट प्राइम मिनिस्टर मोदी पेड ए हायर प्राइस फॉर राफेल देन द प्राइस पेड फॉर कतर एंड इजिप्ट एंड द ऑब्जेक्शंस ऑन द फाइल रीड एंड आई कोट एज पर द प्राइसेस रिफ्लेक्टेड इन डसॉल्ट्स फाइनेंशियल रिजल्ट्स इट हैज सोल्ड राफेल एट ए चीपर रेट टू कतर एंड इजिप्ट एज कंपेयर टू इंडिया। और मैं वो रिपोर्ट भी ले आया हूं, आपको जारी कर रहा हूं डसॉल्ट एविएशन की, जिसका रक्षा मंत्रालय की फाइल में हवाला है। इस रिपोर्ट के मुताबिक 48 राफेल जहाज 24 ईच इजिप्ट और कतर को बेचे गए। इनकी एनुअल रिपोर्ट 2016 में ये लिखा है कि इन 48 जहाजों की कीमत यूरो 7.9 बिलियन है।
जबकि हमारे 36 जहाज की कीमत यूरो 7.5 बिलियन है। इसका मतलब इजिप्ट को जो और कतर को जो जहाज बेचा गया उसकी कीमत है 1319 करोड़, और हमने जो जहाज खरीदा, जेटली जी ने बताया सदन के पटल पर 58,000 करोड़ के 36, तो वो है 1611 करोड़ का। तो यानी 291 करोड़ 31 लाख प्रति जहाज आप हिंदुस्तान में रफेल खरीदने के लिए अतिरिक्त क्यों दे रहे थे? राजस्व को चूना, कभी कीमतें बढ़ाकर और कभी महंगा खरीदकर और कभी सारी शर्तों की अवहेलना कर क्यों कर रहे थे? अब ये साफ है कि दाल में काला नहीं, जैसा राहुल जी ने कहा था, पूरी दाल काली है। मध्य प्रदेश में वंदे मातरम पर हो रही सियासत के दरमियान रियासत के नौमुंतखब वजीर आला कमलनाथ ने कहा है कि हमने तो पहले ही कहा था कि हम इसे असर नौ और एक नए तरीके से इसका आगाज करेंगे। उन्होंने कहा कि बीजेपी हमें हुब्बुल वतनी और वतन परस्ती का सबक न पढ़ाए। उन्होंने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि जिस पार्टी के पास एक भी मुजाहिदे आजादी ना हो वो हमें हुब्बुल वतनी और वतन परस्ती का सबक पढ़ाएगी। वंदे मातरम फिर से शुरू किया जा रहा है, किस तरीके से बीजेपी विवाद कर रही थी इस पूरे मामले को लेकर? मैंने शुरू से कहा था कि मैं इसका दूसरा अलग स्वरूप दूंगा, वो मैंने आज घोषित कर दिया है। ये मैं बीजेपी हमें पाठ ना पढ़ाए राष्ट्रवाद का, हमें पाठ ना पढ़ाए देशभक्ति का। जिनके पास, जिस पार्टी के पास एक स्वतंत्र संग्राम सेनानी नहीं है, एक का नाम नहीं ले सकते, वो पाठ पढ़ाने आए हैं हमें राष्ट्रवाद का और देशभक्ति का। महाराष्ट्र के ठाणे इलाके में वाकई एक केमिकल फैक्ट्री में आज आग लग गई और देखते ही देखते ये आग पूरी फैक्ट्री को अपनी चपेट में ले लिया। आग के शोरों के अलावा फैक्ट्री की इमारतों से धुएं भी उठने लगा, जिससे इलाके के लोगों को परेशानी हुई। जानी नुकसान की इत्तला हनूज मौसूल नहीं हुई है। قومی دارالحکومت دہلی سمیت تقریباً پورے شمالی ہند میں زبردست ٹھنڈ ہے۔ زبردست سردی اور گھرے کوہرے کی سبب عام زندگی متاثر ہو رہی ہے۔ درجہ حرارت میں بھی روز بروز کمی آ رہی ہے۔ لوگ دن کے وقت بھی اپنے گاڑیوں کی روشنی میں اپنا سفر کرنے پر مجبور ہیں۔ उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर से बीजेपी के रुकने असेंबली विक्रम सैनी ने एक नाशायस्ता और मुतनाज़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि वो लोग जिन्हें लगता है कि वो इस मुल्क में महफूज नहीं है, उन पर बम फोड़ देना चाहिए। उन्होंने आगे कहा कि ऐसे लोग जो खुद को यहाँ गैर महफूज समझते हैं, उन्हें कहीं और चले जाना चाहिए। ऐसे लोगों के लिए आपका क्या जवाब है? ऐसे वाले जवाब क्या है भैया, जनता जवाब दे देगी। 2019 में इस तरह के लोगों को हम बम लगाकर फोड़ ऐसे लोग कहा जो देशद्रोही है, जो देशद्रोही हैं, जो कहते हैं हमें खतरा है, हम यहाँ सुरक्षित नहीं हैं। मैंने उनके लिए बोला है कि उनका भी कुछ ना कुछ इंतजाम होना चाहिए। ऐसे सख्त कानून बने, जो ऐसा बोले उसको सजा का प्रावधान हो।
ये देशद्रोह की श्रेणी में आए। बम से फोड़ने वाली बात लगाई आपने। भाई बम फोड़ने वाली तो मेरी आम भाषा है, मेरी गांव की भाषा। मैंने कह दिया मुझे अगर सरकार मंत्रालय दे दो मुझे पिछवाड़े बम रख रख के फोड़ दूंगा, एक भी नहीं रहने का, ये बहुत जरूरी है। भाई क्यों है वे जिंदा यहाँ, वे देश छोड़ के चले जाएं, रहने क्या जरूरत है जब देशभक्ति की भावना उनके अंदर नहीं है, जब ये खतरा महसूस कर रहे हैं जहाँ सुरक्षित हो वहाँ चले जाए, कौन मना करता है उन्हें? हम तो कभी मना। अरे मानव बम नहीं, मैं वैसा बम बनवा कर जो है सेना के पास बहुत बम है फुड़वा दूंगा, मुझे मौका तो दे। ये तो मेरी भावना है भैया, मेरी व्यक्तिगत भावना। आखिर में सुर्खियां एक बार फिर। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी मणिपुर पहुंचे, मुख्तलिफ तरक्याती मनसूबों का किया इफ्तिताह। डिसल्ट कंपनी के इंटरनल ईमेल पर लिखा है कि अनिल अंबानी को कॉन्ट्रैक्ट देने का हुक्म हिंदुस्तानी सरकार ने दिया था, राहुल गांधी का इल्जाम। सबरीमाला मंदिर में दो खवातीन के दाखिले से जुड़े मामले पर आज भी एहतजाजी मुजाहरा जारी, और जाति पसंद या नापसंद के बजाय कौम मिल्लत पर सवाल पूछे गए थे। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के हालिया इंटरव्यू पर राहुल गांधी के सवाल के जवाब में बीजेपी का कांग्रेस पर निशाना। हाईटेक न्यूज में फिलहाल इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, देखते रहिए हाईटेक टीवी। अल्लाह हाफिज। नाजरीन आखिर में एक मसरत आमेज पैगाम आपको देना चाहता हूं। आपका अपना चैनल यानी हाईटेक टीवी न्यूज चैनल, जो तकरीबन पिछले 2 सालों से खबरें, मजहबी तकरीबात, कल्चरल प्रोग्राम समेत कई नशरियात आपको दिखाता आ रहा है, आपके अपने चैनल की पेशरफ्त हो रही है। अब आप अपने चैनल को HDS, RVR और च्वाइस नेटवर्क पर भी देख सकते हैं।